नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपके सामने रेसवाश सिरप के बारे में बताऊंगा। इसके क्या क्या यूजेज हैं और किस प्रकार यूज किया जाता है, इसके बारे में मैं इस वीडियो में सारी जानकारी दूंगा। इससे पहले अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलो दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले देखते हैं इसके कंपोजिशन के बारे में। दोस्तों, रेसवाश सिरप दो कंपोजिशन में बना हुआ सिरप है दोस्तों। इसमें लिवोड्रोप्रोपाइजाइन और क्लोरोफेनार्मिन कंपोजिशन होता है दोस्तों इस सिरप का यूज़ दोस्तों खांसी और एलर्जी संबंधित प्रॉब्लम्स के लिए इस सिरप का यूज़ किया जाता है दोस्तों। अगर आपको सूखी खांसी है या गले में खिसखिस या गले में प्रॉब्लम है या आपको एलर्जी है या नाक से पानी आ रहा है, आँखों से पानी आ रहा है या गले में कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। और भी इसके यूजेज है, जैसे सर्दी हो आपको या आँखों में पानी आता है, बुखार आ गया है या आपको नाक से बहुत नाक बह रहा है, पानी निकल रहा है या दोस्तों आपको साइनस है, तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। ये सर्दी और एलर्जी संबंधित के लिए बहुत ही अच्छी सिरप है दोस्तों। इसके कुछ नॉर्मल साइड इफ़ेक्ट जैसे चक्कर आना या कमज़ोरी महसूस करना या सिर दर्द करना या थकान होना या उल्टी या दस्त या पेट में एसिडिटी होना, इसके नॉर्मल ही साइड इफ़ेक्ट हैं जो लंबे समय तक नहीं रहते हैं दोस्तों। इसके कुछ सावधानियाँ हैं, जैसे आपको इस सिरप को 2 साल से कम आयु के बच्चों को यूज़ नहीं करना है दोस्तों। और दोस्तों, अगर महिलाएं प्रेग्नेंट है या स्तनपान करवाती है तो भी इस सिरप का यूज़ नहीं करना है दोस्तों इस सिरप का यूज़ ओनली 7 डेज़ तक ही करें। अगर आपको कोई ठीक नहीं हो, खांसी वगैरह या एलर्जी, तो आप इसका यूज़ 7 डेज तक ही करें, आगे इसके यूज़ बंद कर दें दोस्तों आज तक के लिए इतना ही था। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर ज़रूर कर लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।